अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम बेखैर औफियत होंगे। आज दोस्तों पहुँचे हैं यारू खोसा और मुंद्रा मार्केट में। तो यहाँ ये देहात की मंडी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक छोटी सी गली है, इस छोटी सी गली में ये मंडी लगती है। यारू खोसा में जुम्मे वाले दिन ये मंडी लगती है। ये कहाँ पे लगती है ये मैं आपको बताऊँ। ये ज़िला डेरा गाजी खान यानी कि उससे शुमाल की तरफ तकरीबन 15 किलोमीटर का ये सफ़र है। एक गांव, छोटा सा गांव है, उसमें से मंडी लगती है। ज़्यादातर इनमें से ना मुंदरी बेड़ें आती हैं, मुंदरी बेड़ें और छोटे से मुंदरे होते हैं। इंशाल्लाह आज आपको यहाँ की अपडेट देंगे। सबसे पहले आपको इंशाल्लाह जाके अपने फार्म के जानवर चेक करवाता हूँ, उसके बाद आके यहाँ की मंडी की जो फ़ीमेल है तो बेड़ें वगैरह हैं इंशाल्लाह वो आपको चेक करवाएंगे और मुंदरों का रेट भी आपको चेक करवाने। दोस्तों आपने वीडियो लास्ट तक देखना। अगर वीडियो पसंद है हमारे हौसला अफजाई के लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को भी लाइक कर देना इंशाल्लाह। उसके बाद आपके मुंदरी ये बेड़ों का अपडेट देंगे, आपने वीडियो का साथ देना इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम बेखैर औफियत से होंगे। आपका भाई मोहम्मद अनायतुल्लाह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल अनायत मुंद्रा फार्म। जैसे तमाम भाइयों को पता है अल्हम्दुलिल्लाह अनायत मुंद्रा फार्म पे हीरा क्वालिटी वाले मुंद्रे होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जिस भाई को चाहिए मेरा नंबर स्क्रीन पे चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अनायत मुंद्रा फार्म पे आपको हर क्वालिटी वाइज बच्चा मिल जाएगा। अगर शौक करना चाहते हैं, अपनी पूरी साल की मेहनत ज़ाया नहीं करवाना चाहते तो एक बार विज़िट करें ताकि आपको मुंद्रे क्वालिटी का पता चले और आपका शौक़ पूरा जो हो जाए। सबसे पहले आपको जो मुंद्रा दिखा रहा हूँ तकरीबन इसकी 4 महीने उम्र है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत आउट क्लास बच्चा है, कक्के गुलाबी में आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी क्वालिटी आप चेक करें, खूबसूरत बच्चा है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर शौक करना चाहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह आपको हर क्वालिटी वाइज बच्चे आपको अनायत मुंद्रा फार्म पे मिल जाएगा। सबसे पहले इस मुंद्रे की क्वालिटी चेक करें। इसका 85,000 डिमांड करें, कमी पेशी कॉल पे हो जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह। इस मुंद्रे की क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं, खूबसूरत है, लेंथ वगैरह और गर्दन डबल जोड़ का बच्चा है, जिससे मेरे दोस्त मुझे कहते हैं अनायत भी डबल हड्डी वाला डी फेज। ये चीज़ें वो चीज़ें आप मुझे बताएं। अगर आपको क्वालिटी के इनके बारे का पता है मुझे वो सैंपल सेंड करें ताकि मैं आपको वो चीज़ दिखाऊं। इस टाइम ये नगीना हीरा बच्चा हमारे पास मौजूद है। आपने वीडियो लास्ट तक देखना है इंशाल्लाह। इसके बाद छोटे भी दिखाने हैं, बड़े भी दिखाने हैं इंशाल्लाह। तमाम भाइयों से मेरी छोटी सी एक रिक्वेस्ट है, अगर मेरे नए चैनल पे अनायत मुंद्रा फार्म चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि आपको हमारा शौक और अच्छी क्वालिटी मुंद्रे की पहचान आपको मिल जाएगी इंशाल्लाह। बाकी भी चलते हैं आगे आगे, आपको जानवर और भी चेक करवाने इंशाल्लाह, आपको मजा आएगा। दोस्तों माशाल्लाह दूसरे नंबर पे ये बच्चा आप क्वालिटी वाला चेक कर सकते हो। इनकी क्वालिटी आप चेक करें, ये भी हुस्न का बादशाह है, तकरीबन 1 महीने इसकी एज है। इनकी क्वालिटी आप चेक करें। दोस्तों हमारे पास इसी क्वालिटी के हमारे पास बच्चे होते हैं। मेरे दोस्त वीवर कहते हैं अनायत भी मुझे 20 से 25,000 वाला जानवर चाहिए। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। आप मंडी की वीडियो भी आपको दिखाता रहता हूँ इधर उधर की अल्हम्दुलिल्लाह। जो चीज़ आपको अनायत मुंद्रा फार्म पे मिलेगी वो इधर या बड़े शौकिया से मिलेगी या आपको किसी बड़े डेरे और नामवर बंदे से मिलेगी। इस तरह की क्वालिटी वाइज बच्चे आपको अनायत मुंद्रा फार्म पे मिलेंगे। मंडी में इस तरह के बच्चे नहीं होते दोस्तों। इसकी क्वालिटी एक महीने का बच्चा है। इसकी क्वालिटी आप चेक करें, दूध वाला बच्चा है। इनकी डिमांड 65,000 कर रहे हैं। दोस्त मुझे ये भी ज़रूर कहेंगे अनायत भी इसका 65,000 क्यों है। इनकी क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। नकोड़ा भी चेक करें और तकरीबन 1 महीने का दूध वाला बच्चा है अल्हम्दुलिल्लाह। मज़ा आएगा। अगर नेक्स्ट साल 27 के लिए जो बंदा शौक करना चाहता है ये बच्चा बेस्ट होगा। बाकी भी इंशाल्लाह आपको चेक करवाने, आपने वीडियो का साथ दें इंशाल्लाह, आपको मज़ा आएगा। तो दोस्तों ये बच्चा भी आप चेक कर सकते हैं, ये भी खूबसूरत है। इनकी एज भी तकरीबन मेरे जहन के मुताबिक ये 5 महीने का है। ये भी कक्के गुलाबी में आ रहे हैं। इनके हाथ पैर भी चेक कर सकते हैं। ये भी सीधे कमर का है अल्हम्दुलिल्लाह, खूबसूरत मुंद्रा है। इनकी क्वालिटी चेक करें, करीब से आपको इनका चेहरा भी चेक करवा लेता हूँ। इसलिए करीब से चेहरा ताकि आपको आंख इनकी गुलाबी और इनके यानी दाग वगैरह जो चीज़ें नज़र आपको करीब से नज़र आ जाए अल्हम्दुलिल्लाह। कक्के गुलाबी में ये बच्चा भी आ रहा है। इसका नकोड़े की जगह देखें बहुत ज़्यादा है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी इसका जो है चमड़ा कितना नरम है। बाकी इंशाल्लाह आगे इंशाल्लाह ये नेक्स्ट साल के लिए ये भी अच्छा होगा। अगर इस साल कुर्बानी करें, मेहनत आपका काम आएगा। जितनी मेहनत लगाओगे इतना इंशाल्लाह आपको बच्चे रिजल्ट देंगे। इसकी 5 महीने उम्र है। इनकी 75,000 डिमांड कर रहे हैं। इस मुंद्रे की क्वालिटी आप चेक करें, कमर वगैरह भी आप चेक कर सकते हो। पला हुआ जानवर है अल्हम्दुलिल्लाह। इसने भी माँ का दूध मुकम्मल पिया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छी लेंथ है, अच्छी टांग है और डबल जोड़ का बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह। तो बाकी भी इंशाल्लाह अपने वीडियो का साथ दें, आगे भी इंशाल्लाह आपको जानवर चेक करवाने हैं। तो ये लाखा बच्चा भी आप चेक कर सकते हैं। ये भी तकरीबन 3 निशानों में, आँखों में भी निशान और मुंह पे भी हल्का सा निशान है।
इनकी भी क्वालिटी चेक करें। ये भी तकरीबन 5 महीने का है और इसका खुला मुंह है, जैसे ना खुले मुंह का जानवर होता है लाखे में। आप इसकी चुड़ाई नाक की देखें और मुंह की, और मोटे सैर वाला बच्चा है। निशान भी खूबसूरत है अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चा भी अच्छा बनेगा, इसने भी दूध मुकम्मल भी है। सेहतमंद जानवर है, एक्टिव जानवर है। इनकी क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं। ये भी 65,000 का फुल फाइनल आपको मिल जाएगा। फुल फाइनल ये 65,000 का, 5 महीने का, ऐसे 4 महीने बच्चे इसकी एज है। लेंथ भी प्यारा है, टांग भी प्यारी है। इसका कमर भी आप ऊपर से चेक कर सकते हैं, दोनों तरफ अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत बच्चा है। इनकी क्वालिटी आप चेक करें, लेंथ भी प्यारा है और क्वालिटी भी प्यारी है। छोटे से निशान है अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी चल के आगे आपको इंशाल्लाह दिखाने हैं। आपने वीडियो का साथ दें, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। अच्छा दोस्तों, माशाल्लाह ये बच्चा भी आप चेक कर सकते हो। इनकी भी क्वालिटी चेक करें, लंबी टांग में और डबल जोड़ का बच्चा, डी फेस मुंद्रा है, कक्के गुलाबी में आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत आउट क्लास बच्चा है। करीब से आपको इनका चेहरा भी चेक करवा लेता हूँ। आप इनकी क्वालिटी चेक करें, हुस्न का बादशाह। ये भी 27 अगले यानी कि 27 के लिए, ये कुर्बानी के लिए बहुत अच्छा तैयार होगा। छोटे छोटे बच्चे इसलिए दिखाता हूँ, मेरे व्यूवर कहते हैं ना अभी हमें इतनी डिमांड नहीं है कि यानी कि हम नेक्स्ट साल के लिए रखना चाहते हैं। जो आज के बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह लेकर आऊँ आपकी खिदमत में, वो नेक्स्ट साल के लिए भी हैं। इस साल की कुर्बानी के वाले भी बच्चे हैं इंशाल्लाह। इसकी क्वालिटी आप चेक करें। इसका भी 65,000 डिमांड कर रहा हूँ। ये फाइनल आपको ये 55,000 का मिल जाएगा। फाइनल 55,000 का शौकिया बच्चे इस टाइम ये दिखाए जो जा रहे हैं, वो आपको इनायत मुंद्रा फार्म की जानिब से दिखाया जा रहा है। इनकी क्वालिटी चेक करें, हुस्न का। ये भी बादशाह कक्के गुलाबी में आ रहा है। बाकी भी इंशाल्लाह आपको चेक करवाने, आपको मज़ा आएगा। मार्केट में आप पहुँचे हैं इंशाल्लाह। पहले आपको ना बड़े मुंदरे, छोटे मुंदरे जो साइज के, वो चेक करवाते हैं। उस्ताद फरीद कितने भाई दे दिया? उस्ताद फरीद कितने का देते? मैं 22,000 का भाई ने परचेज कर लिया। अल्लाह देसी है, देसी है। ये 22,000 का भाई ने खरीद लिया। तो माशाल्लाह ये शायद भाई के पास जानवर है, निशानों में खूबसूरत बच्चा है। इनकी कीमत भाई शायद से लेते हैं। शायद भी क्या पैसे मांगते हैं? 55,000 फाइनल। 50,000 का बगैर है। मज़ीद भी कमी पेशी हो सकता है। जो बंदा लेने में इंटरेस्ट हो वो भाई से रब्ता कर सकता है। ये इसकी क्वालिटी आप चेक करें, माशाल्लाह खूबसूरत है। छोटे निशानों में है। तकरीबन 1.5 महीने इसकी उम्र है। शायद भी मोबाइल नंबर 0318 62 ठीक है। ये बच्चा भाई के पास मौजूद है, तो इस भाई से रब्ता कर सकते हैं। उनसे जानवर चेक करवाएँ था, इस भाई के पास मौजूद है। ये भी चेक करें। इधर क्या पैसे बता? फाइनल 60,000 का है। ये भी ज़रा चेक करवा। ये कितने का है? इसका 60 फाइनल 45 का, 55,000 फाइनल कह रहा है। ये बच्चा भी ज़रा चेक करवा। ये फाइनल कितने का होगा? 75 फाइनल 70,000 का फाइनल कह रहा है। ये भी 4 महीने इसकी उम्र होगी मेरे जहन के मुताबिक। चेकर से तो खूबसूरत है। फाइनल 50,000 का फाइनल। क्या पैसे मांगता मैंने? फाइनल 40,000 फाइनल कह रहा है। तकरीबन 2 महीने का है। छोटे से निशान है लाल कलर के। ये कितना है उसका? मुंदरी पेड़े चेक करवा लेता हूँ। मेरे जहन से तकरीबन ये खाली है। अदा इधर पैसे क्या मांग रहे पे? पैसे नहीं दे, पैसे ईंदे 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 इतो गब्बड़ के रही है। वो पेड़े पहले जो मैंने आपको दिखाए थे वो खाली थे, तो खाली भी थे और उनका मालिक भी नहीं था। अदा इधर पैसे क्या हैं मेरा? असल गब्बड़ है, पहला बार है। गारंटी ना इधर दांत चेक करो। 4 दांत में है। खाना वगैरह भी आपको चेक करवा लेता हूँ। ठीक है गब्बड़। इधर पैसे कितना है? पैसे मुझे पास फाइनल कितने दीदी? फाइनल 55,000 की गब्बड़। गब्बड़ की तुम्हारी गारंटी हो सी? गारंटी है, पक्की गाल है। मोबाइल नंबर दसी? 0336 जी 6395 176 वाजह बना भाई नंबर में। ठीक है। ये पेड़ भाई के पास है मौजूद है। 55,000 की कह रहा है कि मेरी गारंटी है, तो वो दे रहा है। ये खाली है इनका पाने? ये क्रॉस क्या होता है? क्रॉस एंड गारंटी कह नहीं। ठीक है। इन्हें क्या पैसे हैं? ये दाने देखो दूसरे नंबर दे। अच्छा पैसे इन्हें कितना है? दूसरे नंबर दे हाजी
पैसे इन्हें दे फुल फाइनल कीमत 40,000 है। मजीद गुंजाइश दी सकती या मजीद थी वे कम है जरा भाई गिना चाहे 3 पी दे 1 पी दे 4 पी दे जरा भाई गिना चाहे रात नंबर आए वो मजीद बात साहब काल कर सकते मजीद कमी पे कर दे। ठीक है। ये 3 खाली हैं और ये क्रास है, करा के क्रास हैं लेकिन गारंटी कोई नहीं होगी। बाकी चलते हैं आगे, आपको मुंदरी भेड़ें चेक करवा लेते हैं। ये भी तकरीबन खाली है, इनमें से जो एक भेड़ मुझे नज़र आ रही है वो क्रास लग रही है। अच्छा दैजी है गब्बान है ज़ाहिर दंदे के में दांत चेक करो। पैसे कितना नहीं फाइनल 70,000 डिमांड कर रहे हैं, फाइनल 60,000 रुपये कह रहा है कि आपको फाइनल मिल जाएगा। आपके सामने है दोस्तों। ठीक है ये कह दिया था ये क्या पैसे 65,000 ये भी तैयार है। दांत चेक करो 2 दांत में है 60,000 फाइनल भाई कह रहा है। मोबाइल नंबर दसी 053 जी 62 678। ठीक है इस भाई के पास ये मौजूद है तो अच्छी है। तो ये थी आज के यारूख खोसा की छोटी सी अपडेट। इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई अपडेट के लिए कल डेरा गाजी खान मुंद्रा मार्केट में नई अपडेट के लिए। उस वक्त तक हमने देखिए ढेर सारा ख्याल हमें दीजिए ज़्यादा।